अस्सलाम वालेकुम जी जनाब। तो ये इंडोर इन्वर्टर एसी का पीसीबी अल्ट्रोनॉक्स का, जो कि कैनवोड, ओरिएंट, चैंगहोंग, पेल डॉलेंस सब में आता है। ये आया है बनने के लिए, लाइन लगाई हुई है, लेकिन पीसीबी बिल्कुल डेड है। ओके, बिल्कुल डेड है पीसीबी। तो देखते हैं इसको रेडी करके, आपको चला कर दिखाते हैं जी। तो ये हो गया पीसीबी रेडी। पावर आईसी इसकी ख़राब थी, जो कि रिप्लेस कर दी है। ऑन करके चेक करवाते हैं आपको। ये देखें, ये ऑन कर दी, इसकी पावर आ गई है। आउट दे दी इसने कंप्रेसर के लिए, और अभी ये मोटर को ऑन करेगा। डिस्प्ले इसका कंप्लीट नहीं आ रहा। ये देखें, मोटर ऑन हो गई है। ये देखिए, ये आउट कंप्रेसर के लिए सेट रेडी हो गया। अल्लाह हाफिज़।